So children, here we go, right? How to score 80 out of 80 in the upcoming board exams 2021, right? 2021. What are the major changes that you'll be witnessing in the year 2020-21? Few days back, CBSE has already released its sample paper, right? And if you have analyzed it, there are some major changes with respect to the 2020 paper. We'll be discussing about that, apart from the tips and techniques and the strategies, time management, everything, right? So we'll be taking special care of those changes that CBSE has introduced just 10, 15 days back, okay? So let's see, because I strongly believe it is not just about your knowledge that helps you get 80 out of 80, right? It is your strategy, it is your planning, it is the way you look at the question paper. It is the way you plan yourself and back yourself that helps you get 80 out of 80, or you can say 100 out of 100. Actually, those 20 marks are there with your school. So pretty sure all of you would be getting 18 plus there. Even if you are a very poor student, you'll be getting 18 plus. Even if you are average or above average, you should get all the 20 marks, right? That again is dependent. So I'll talk about these 20 marks as well. A small brief about these 20 marks. So we'll talk about that. Okay, let's move on now. Today's agenda, what all will you be looking forward in the small session? I would like to wind it up in the next 30 minutes. Let's see if we can understand the contents and weightage of the syllabus. Majorly, I'll talk about the changes, right, that has been introduced very recently. I'll talk about the changes. I'll also talk about the deleted portions. How will it affect your strategy, right? The deleted portions. Important books to follow in the last almost like 100 days are left, right? Strategy and then prepare, strategize and then prepare, right? You should strategize and then prepare instead of just going, you know, and preparing. It's better to strategize, spend some time and then prepare, okay? So I'll give a strategy to you. And finally, right, the sample was what? 8 tips. So out of those 8 tips, these are the things, okay? Say goodbye to rote learning. I'll be discussing that. Self-evaluation, very, very important thing. And then finally, you have presentation is very important. And then at the end, we'll be talking about the time management, okay? So let's start, right? In the last, I'll also take up your queries in case you have any, right? So I would like to, first of all, I would be emphasizing on contents and the weightage. Most of you might be aware of it, but still, in case anyone is not aware of it, he or she should take care of this, right? Out of 80 marks, you have relations and functions for 8 marks. Algebra, that is primarily matrices, determinants, right? That comprises of 10 marks. Calculus is 35 marks. Then vectors and 3D algebra, that is your 14 marks. Linear programming, 5 marks. Probability, 8 marks. In all, 80 marks. This 20 marks of internal assessment, how is it broken? Let me tell you. This 20 marks is broken in like this in CBSE, right? 10 marks of internals. You might have done 3 internals in your school. I mean, this is what CBSE has recommended. If they have followed, if your school has followed, that's wonderful. This is the recommended thing. So out of 3 internals, best 2 would be taken and you will be rated on a scale of 10. Let's say in 3 internals, you got 8 out of 10. In the second, you got 9 out of 10. And in the third, you got 7 out of 10. So these 2 things would be considered, right? And the average would be taken. What is the average of this? This is coming out to be 8.5. So you should get 8.5 here, but generally it lies in the hands of the teacher. So they are very lenient. And if they are kind like me, they'll give you good marks, right? Most of you should expect 10 here. The other 10 marks that belongs to your maths lab, right, where 5 marks is for the file maintenance, 2 marks for the Viva, and the last 3 marks is for the last exam, perhaps the, you know, pre-boards or the half yearly that has been done. Okay, last 3 marks is there. So these are the breakup of the 20 marks that you will be getting apart from those 80 marks theory paper. Okay. Now, important books to follow. Now, in the time which is left, almost like 100 days are left, right? October, November, almost like 110 days or 120 days are left. Although we still are to get the date sheet from the CBSE. But still, I would say you assume that the number of days are 100. Although you have more,
but you can assume it to be 100 days are left. Okay, so if you prepare it before that, you'll get more time to practice. So take it as a 100 day strategy. Okay, so which books strongly recommended? NCERT, especially if you're looking for boards, right? Very strong recommendation, go for the Bible, right? What is that? NCERT, right? If you just follow NCERT, right, I strongly recommend you will be getting at least 65 marks. If you have done all the NCERT, you'll be getting 65 marks out of 80, right? 65 marks out of 80 straight away from NCERT, okay? If you are looking for 70 marks, right? If you are looking for 70 plus, right? Then you have to follow the previous year questions as well, right? If you are looking for 75 plus, right, or I would say 78 plus, in that case, you should be targeting the exemplar as well, right? The exemplar as well. I'll give you a very defined thing, right? So that you can make the right use. I mean, see, it is not just about hard work. It is about focused work, right? Aapne kitna systematically plan kara hai, aapki strategy kitni achhi hai. मैं किसी कमरे से बाहर जाना चाहता हूँ और मैं किसी दीवार पे, राइट सर सर हर जगह पे, ऑल अराउंड ऑल द फोर वॉल्स आर अलाइक, आई एम नॉट एबल टू मेक आउट कि मेरे पास वो डोर किधर है. मैं ऐसी धक्का मारी जा रहा हूँ तो प्रॉब्लम है ना, राइट? मैं बहुत एफर्ट लगा दूंगा और हो सकता है मैं कमरे के बाहर भी ना जा पाऊँ. एग्जैक्टली इसी तरीके से अगर तुम्हें पता है कि डोर किधर है, डोर इज द स्ट्रैटेजी, राइट? अगर तुम्हें पता है कि डोर किधर है और तुम वहां पे धक्का मार रहे हो, तो इट इज ऑल डन, राइट? विद लेस एफर्ट यू विल बी एबल टू मेक इट थ्रू. ओके, तो ध्यान रखना, स्ट्रैटेजी मैटर्स अ लॉट. ठीक है, तो ऑल दोज हु आर फोकसिंग ऑन द बोर्ड एग्जाम्स, मेक श्योर एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चंस, वेदर दे आर सॉल्व्ड एग्जांपल्स, वेदर दे आर सॉल्व्ड एग्जांपल्स, राइट, अनसॉल्व्ड एक्सरसाइजेस एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट द मिसलेनियस, राइट? ये तीनों ही चीजें टच होनी चाहिए, कुछ भी नहीं मिस होना चाहिए एनसीईआरटी से, तो राइट, चाहे आपकी टारगेट आपका कुछ भी है, राइट? वेदर यू आर टारगेटिंग 65, 70, 75, 80, वट एवर यू आर टारगेटिंग, एनसीईआरटी तो कुछ छोड़ने का है ही नहीं बेटा. ठीक है, एंड देन अपार्ट फ्रॉम दैट, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कहाँ से कहाँ तक तुम्हें करना चाहिए, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. सो माई रिकमेंडेशन इज यू शुड टारगेट 2015 टिल 2020, राइट? इफ यू कैन गो बियॉन्ड इट, इट्स ओके, बट एटलीस्ट ये तुम्हें करने हैं. दीज सिक्स ईयर्स should be done very rigorously and nicely. 2015 include karne ka ek bahut strong purpose hai, agar tumne trend ko follow kiya, right? I being a teacher, I've followed the trend. So 2015 is said to be the toughest paper of CBSE for mathematics. Theek hai? So 2015 onwards agar aap dekhte hain, to kuch surprises ke liye bhi aap ready honge. Aap dekhenge 2015 ka paper mein kafi challenging question paper tha, right? Questions kafi acche the. So I would say, right, I'm giving you exact defined work there. Theek hai? सिमिलरली जिनका फोकस 78 प्लस 79 और 80 आउट ऑफ 80 का है, दे कैन नॉट स्किप द एग्जाम्पलर क्वेश्चंस, दे कैन नॉट स्किप द एग्जाम्पलर क्वेश्चंस, राइट? कहीं ना कहीं जो हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स रिक्वायर्ड वाले जो क्वेश्चंस होते हैं, जहाँ से ऑलमोस्ट आपका 20% पेपर आता है, राइट? 20% पेपर इज बेस्ड ऑन हॉट्स, हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स. इसके लिए तुम्हें एग्जाम्पलर करना ही होगा, राइट? So please make sure that you are not skipping those questions. And the best part about all this is, I personally did it in my time, right? I use the book R.D. Sharma, right? मैं अपने batches में भी यही बच्चों को कराता हूँ. R.D. Sharma में क्या होता है ना, ये सारा combination आपको मिल जाता है. You get all of it at one go. All the NCERT is there, solved, unsolved, miscellaneous, right? You get everything here in R.D. Sharma. Previous year questions, you get it here. Right, chapter wise, topic wise, exemplar questions, you get it here. So if you have R.D. Sharma, you can straight away follow these marked questions. ये जो class 12th में आपके volume 1, volume 2 के इसमें अगर आप देख रहे हैं, आपके ये marked questions होते हैं, right? तो इसमें आप NCERT marked questions कर लें, आप exemplar marked questions कर लें, and आप previous year के जो asked questions हैं, आप उनको भी कर लें, ठीक है? सो दीज आर द बुक्स. बहुत ज्यादा इधर उधर भागने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है? अगर तुम इतने को मास्टर कर लेते हो, यू आर प्रिपेयर्ड फॉर इट. हाँ, उसके लिए और क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, मैं इसकी बात करूंगा, बट यस, दिस इज द कंटेंट दैट यू शुड बी टारगेटिंग, राइट? आई हैव सीन चिल्ड्रन अननेसेसरीली बहुत सारी बुक्स खरीद लेते हैं, फिर इधर से भी पढ़ो, उधर से पढ़ो, कंफ्यूज. नहीं, यू शुड नॉट. फोकस ऑन लिमिटेड कंटेंट,
revise it again and again and practice it. Practice by writing, most important. हमेशा जो है लिख करके practice करने की habit रखो. Write and practice. Mathematics अगर आप सिर्फ पढ़ रहे हैं, you are not doing justice to yourself. Okay? You must write and practice. ठीक है? Make sure that you write and practice. Okay, children? So you should be very clear on all those aspects, right? These are the books to be followed in the time to come. ठीक है? आइए आगे बढ़ते हैं. Let's move on. Strategize and prepare, right? I don't know what is your current state, ठीक है? Especially all those who will be watching this video later on YouTube, as I'll be uploading it right after the class, right? Those who are watching it on YouTube, right? ये जो PDF जिससे मैं अभी ये सारी knowledge sharing कर रहा हूँ, आपको ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है. I'll share it on the WhatsApp group, right? If you are associated with me on WhatsApp, right? I have a broadcast list. तो आपके पास ऑलरेडी ये सारी इन्फॉर्मेशन आ जाती होगी. इट इज 9319666162. ओके, सो इफ यू आर एसोसिएटेड विद माय व्हाट्सएप ग्रुप, राइट, यू कैन ऑलवेज गेट ऑल द डिटेल्स हियर. बट इन केस यू आर स्टिल नॉट एसोसिएटेड एंड यू आर लुकिंग फॉर दीज PDFs एंड दी स्ट्रेटजीज एंड ऑल द एक्स्ट्रा वर्कशॉप दैट आई टेक अप, यू मस्ट ड्रॉप अ मैसेज ऑन दिस व्हाट्सएप, राइट, मेंशनिंग योर नेम, mentioning your name, your city, and the name of the school, right? And do mention whether it is a CBSE school or an ISC school, okay? Do let me know, because the strategy certainly varies, right? There is a slight difference in the strategy, although the syllabus is almost same. I mean, jo unhone portions bhi delete kiye hain, wo bhi 90% same delete kiye hain. Jo CBSE ne kara, wahi ISC ne kara, okay? But still, okay? So all those who are watching at a later stage on YouTube, make sure that if you want this PDF and other things that will be following, right? So make sure that you are attached to me on this number. Is number pe aap ye details agar bhej denge, you'll be getting all the information. Okay? Ab dekho, jab baat ho rahi hai strategize and prepare ki, to strategy ka matlab kya hota hai? Ki jiski weightage zyada hai, jiski importance zyada hai, main usko pehle karunga. Calculus main sabse pehle rakhta hu, kyunki 44% weightage hai, right? Abhi humne marks distribution bhi dekha tha. 17% is vectors and 3D, right? Second number की priority vectors and 3D की है. सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए? आपको calculus करना चाहिए. सबसे पहले अगर right, अगर आप strategize कर रहे हो तो आपको सबसे पहले क्या master करना चाहिए? Calculus master करना चाहिए. Then vectors and 3D geometry. Then I mean this can really be helpful for those जिन्होंने अभी तक कुछ खास पढ़ाई नहीं की है. ठीक है? तो ये एक strategy बनी होती है कि हाँ, हम पहले सबसे ज्यादा weightage वाले को cover कर लें, फिर यहाँ cover करें, फिर इधर cover करें, फिर इधर cover करें. Then finally relations and functions and then linear programming. Linear programming के 5 marks है, ठीक है? 5 marks का question यहाँ से आना है. तो इस तरीके से overall जो है, आप अपने आप को इस तरीके से strategize कर सकते हो, right? Straight away I'll start with chapter number 1. Doesn't make sense, no, right? अगर मुझे पता है कि सबसे ज्यादा weightage कहीं और से है, तो जहाँ weightage है मैं वहाँ से start करूँगा. I'll start with what? Continuity and differentiability, calculus, ठीक है? And I'll continue right through differential equations. Right, वहां से शुरू करके differential equation पूरा finish करूंगा. Then I'll start with vectors and 3D geometry. Then I'll go to matrices and determinants. Then finally probability, the relations and functions, linear programming. That should be the strategy, right? In case you are still to start your serious preparation, ठीक है? ताकि आप maximum weightage score कर सकें with minimum amount of time. Okay, make sure you follow that. Okay. Now, what are the changes? Now, very, very important things. Strategize and prepare के अंदर 2020 paper total आपके पास 36 questions थे. 1 mark में आपके पास 20 questions थे. इसमें there were 10 MCQs, right? 5 FIBs, fill in the blanks, and 5 very short answer type, right? Very short answer type. Out of 20 questions, this was the breakup. Then 2 marks के आपके पास 6 questions थे. 4 marks के 6 questions थे. 6 marks के 4 questions थे. Overall, अगर आप देखें, आपके पास 36 questions थे to be done in 3 hours, 80 marks. But this time in the paper, if you have followed the CBSE sample paper that they have introduced just 10 days back, I guess, the pattern is changing now. 1 mark, you have 16 plus 8. 16 is very short answer type or MCQ, depending on the question paper, right? And 8 questions will be case study. Now, this is happening for the first time. This case study is happening for the first time. ठीक है, I'll make a specific video on case study, maybe in the month of November, right? That you must follow, right? Make sure that you follow that video. That will help you understand the case study questions and the expected type of questions that can be framed in this particular 8 marks category,
Okay. Then there would be 10 questions of 2 marks. Again, a very huge difference. The earlier it was 6 marks. Now, I mean, last year also the pattern changed. And this year, again, there is a huge change in pattern. There are no 4 marks and 6 marks question. Focus here. You have only 3 marks question of 7 marks and 5 marks question, 3 questions of 5 marks. Overall, earlier it was 36 questions. Now you have 44 questions. So is the question paper going out to be lengthy? Certainly, yes. It will be lengthy. But then questions easy honge, to time tumhara bachega. Aisi baat bhi nahi hai. Theek hai? They always make sure that yes, ki aap jo bhi achhe bache hain, wo generally 2.5 ghante mein, right? 2 hours and 30 minutes. वो अपना पेपर फिनिश कर लेते हैं आप ये कह लो 2.5 घंटे से लेकर के और 2 घंटे 40 मिनट तक तो वो अपना पेपर फिनिश कर ही लेते हैं राइट ये टाइम लिमिट आपको भी फॉलो करनी चाहिए इफ यू आर प्लानिंग टू स्कोर 80 ऑन 80 राइट मैं भी और भी इसकी बातें बहुत सारी मेंशन करने जा रहा हूं बट यस ये छोटी-छोटी चीजें बहुत ज्यादा मैटर करती हैं ठीक है और थोड़ा केस स्टडी को थोड़ा सा और देखते हैं केस स्टडी में क्या चीजें हैं लेट मी go to it although I'll make a separate video I'll keep a separate class on that but yes thoda sa isko samajh lete hain abhi filhal ke liye kya exactly to aapke paas part a mein right, there are just two part a and part b part a mein there are two sections section a and section 2 section 1 has got 16 questions and section 2 has got two case studies each case study has got 5 case based mcqs and out of those 5 case based mcqs you are supposed to attempt just 4 right that means you have an internal choice okay तो आपके पास दो केस स्टडीज अगर आप सीबीएसई का सैंपल पेपर देखें तो दीज आर द टू केस स्टडीज दैट दे हैव गिवन एन आर्किटेक्ट डिजाइंस अ बिल्डिंग फॉर अ मल्टीनेशनल कंपनी द फ्लोर कंसिस्ट ऑफ अ रेक्टेंगुलर रीजन विद सेमी सर्कुलर एंड्स हैविंग अ पेरिमीटर ऑफ 200 मीटर एज शोन इन द बिलो राइट तो दिस इज द काइंड ऑफ बिल्डिंग दैट दे हैव शोन एंड देन 5 क्वेश्चंस आर फॉलोड विद एमसीक्यूज दैट मींस विद ऑप्शंस व्हिच आउट ऑफ व्हिच यू आर सपोज्ड टू डू जस्ट 4 आउट ऑफ 5 दैट इज द फर्स्ट केस स्टडी राइट The second case study is based on probability. In an office, 3 employees, Vinay, Sonia, Iqbal, process incoming copies of a certain form. Vinay process 50% of the form, Sonia process 20%, and Iqbal remaining 30%. Vinay has an error rate of this, Sonia has this, Iqbal has this. So there's a question of probability, right? These are the people, they've given a case study like this, right? This year, the 2021 ke liye jo sample paper jo release hua hai CBSE ka, ye usi ke screenshots hai. ठीक है फिर इसके ऐसी 5 क्वेश्चंस हैं अगर आपने ये सीबीएसई की वेबसाइट से डाउनलोड कर लिया है बहुत अच्छी बात है नहीं करा अगर आपको ये भी चाहिए तो मेक श्योर आप मुझे एक व्हाट्सएप ड्रॉप कर देना विदाउट एनी क्वेश्चन यू विल गेट दैट जस्ट मेंशन योर नेम योर स्कूल नेम एंड द सिटी ठीक है सो द व्हाट्सएप नंबर आई विल मेंशन इट अगेन 9319666162 जस्ट मेंशन योर नेम स्कूल नेम एंड द सिटी इफ यू आर वाचिंग इट एट अ लेटर स्टेज ऑन YouTube मेक श्योर इफ यू आर Following the CBSE website, you have all the updates there. That's very good. If you want it to be done easily, just forward a message. You'll get that. Okay. All right. As I told you, main case studies ke upar kuch special work karne ja raha hun, right? I'm planning to launch at least 2 to 3 videos on case studies, just to make sure that ye jo nayi cheez hai, isme bachon ko kam se kam panic hona chahiye. Aur jo bhi yahan pe expectation hai, uspe hum bahut achhe se work karne ja rahe hain. Theek hai? That will happen in the month of November. November mein. On the same channel, you'll be getting all the same thing. Okay. On case studies, I'll launch 3 videos, at least 3 videos. Okay. 3 videos will be launched. 3 live classes would be done. Okay. So let's see. Practice sample papers and previous year papers. As I told you that sample paper jo bhi latest release hua hai, right? Maine aapko previous year paper ke liye kya bataya? 2015 se lekar ke 2020. Now this is the minimum and the mandatory thing that you're doing. राइट दिस दी मिनिमम एंड द मैंडेटरी थिंग अगर आप इसके पीछे नहीं जा रहे हो कोई बात नहीं बट ये 6 साल ये जो 6 ईयर्स हैं ये आप कंपलसरीली कर रहे हैं ठीक है सैम्पल पेपर्स राइट कोशिश करो कि एटलीस्ट इन्हीं ईयर्स के लिए 2015 से लेकर के 2020 तक के लिए जो भी सीबीएसई के सैम्पल पेपर्स हैं जो सीबीएसई ने रिलीज किए राइट यू विल गेट देम इफ यू डोंट गेट देम आई एम देयर डोंट वरी जो सीबीएसई के सैम्पल पेपर्स हैं अगर आप इनको बल्कि अब तो 2021 का भी आ चुका है ठीक है 2021 का भी सैंपल पेपर आ चुका है तो सर्टेनली आप इसको भी ऐड करोगे ठीक है इंस्टेड ऑफ गोइंग फॉर एनी अदर बुक और एनी अदर सैंपल पेपर आई स्ट्रांगली रेकमेंड प्रैक्टिस प्रीवियस ईयर पेपर्स एंड द सीबीएसई सैंपल पेपर्स रिलीज ड्यूरिंग दीज ईयर्स व्हाई डू आई रेकमेंड इट रीजन बीइंग सीबीएसई हमेशा पेपर के साथ साथ मार्किंग स्कीम भी रिलीज करती है राइट मार्किंग स्कीम
सम ऑफ यू आर रियली ब्राइट, आई नो इट, राइट? तो उनको आंसर तो पता है, उन्हें पता है क्वेश्चन कैसे आंसर निकालना है, बिकॉज दे आर प्रिपेरिंग फॉर जेई, दैट्स वंडरफुल. और जेई में हमारी अप्रोच बिल्कुल अलग होती है ना, वहाँ पे क्या होता है, हमें आंसर जल्दी से निकालना होता है, क्विक आंसर्स चाहिए होते हैं हमें, इमीडिएट आंसर्स चाहिए होते हैं. बट यहाँ पे अगर तुमने स्पेशली 4 मार्क्स और 6 मार्क्स क्वेश्चन में अगर तुमने स्टेप मार्किंग का ध्यान नहीं रखा है तो बहुत प्रॉब्लम आने जा रही है. आता हुआ क्वेश्चन जिसका तुमने आंसर सही निकाला हुआ है, तुम वहाँ पे माइट बी 4 मार्क्स या 4.5 मार्क्स तक ही पहुँच पाओगे अगर तुमने स्टेप मार्किंग का ध्यान नहीं दिया तो. ठीक है, तो इसीलिए ये रिकमेंडेड है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स करें और CBSE के सैम्पल पेपर्स करें. इसके अलावा आप करना चाहते हैं कीजिए, नो प्रॉब्लम, राइट? बट दिस इज द मस्ट, राइट? यू कैन नॉट एंड यू शुड नॉट स्किप इट, यू हैव टू डू इट. ओके, सो प्लीज मेक श्योर यू गो थ्रू द पेपर्स, सॉल्व इट प्रॉपरली एंड चेक द मार्किंग स्कीम. मार्किंग स्कीम चेक करो. अभी पीछे मैंने एक पेपर कराया भी था जिसमें मैंने मार्किंग स्कीम बना के भी दी थी आपको, राइट? दोज वर ऑल प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस. ठीक है, सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ही थे. हमारा मार्किंग स्कीम आपको मैंने समझाई थी किस तरीके से स्टेप मार्किंग होती है, किस तरीके से तुम्हें रिप्रेजेंट करना है, राइट? सो प्लीज मेक श्योर दैट यू फॉलो दीज थिंग्स इफ यू आर टारगेटिंग 80 out of 80, राइट? बेटा जब एक कोई बहुत बड़ी शिप भी बनती है ना, कोई एयरक्राफ्ट भी बनता है ना, और उसमें अगर एक छोटा सा नट बोल्ट भी ढीला रह जाता है तो यू नो, राइट, द एयरक्राफ्ट डज नॉट रीच द हाईएस्ट पोटेंशियल. सिमिलरली अगर आप हाईएस्ट पोटेंशियल दैट इज 80 on 80 लाना चाह रहे हैं तो मेक श्योर कि आपके सारे नट्स, सारे स्क्रूज, सारी चीज़ें दे आर वेल इन प्लेस. सो मेक श्योर दैट हैपेंस. ओके, ऑलराइट, लेट्स मूव ऑन. ओके, यस, दैट्स एन इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट, राइट? आई विल बी स्टार्टिंग विद द बूस्टिंग योर परफॉर्मेंस बैच, राइट? दैट्स अ रिविजन बैच, आई वुड से NCERT रिविजन बैच. इसमें मैं इन्हीं चीज़ों पर फोकस करने जा रहा हूँ, राइट? I'll be focusing on, this is starting from 18th of November and 3 PM is the time. It's a live batch, right? Every day 3 to 4 PM you have a live batch, 18th November Friday. And what are the features? Daily live classes, live doubt discussion sessions, NCERT and previous year questions, right? Sample papers, access to recorded videos, right? You have exclusive access to the recorded videos, right? 5 sample papers on the pattern of 2021. अभी जो pattern change हुआ है case study वाला, right? इस पे you will be getting exclusive 5 sample papers prepared by me, okay? Or the compilation of different publications, okay? Attempt these sample papers and get a comprehensive feedback from me, right? आप जो है इसको attempt करें and then you can get a comprehensive feedback from me, okay? So this course is starting from 18th of November and I strongly recommend all those who are willing to join. They should drop a message on again the same number 9319666162, right? Generally, I don't teach much students in the batch, right? I always restrict my batch capacity to not more than 40. Okay, so please make sure, in case you are willing to join, you just drop a message ASAP, right? There won't be a 41st student in the batch, even in the online batch. Right, there won't be, right? Because I pay personal attention to every single student, right? You can take the feedback from my students. Okay, all right. So moving on, say goodbye to rote learning. Very, very important thing. Now, what is the meaning of rote learning? Rote learning, see, as a teacher in the last more than 12 years, what I've experienced is children, they go for easy ways, right? Like, agar koi question hai, to wo ye dekhenge, haan bhai answer kya hai? Answer kaise nahi aa raha hai, hai na? या फिर आंसर तक कैसे पहुंचना है, आंसर मिलाने की कोशिश होती है, नहीं, राइट? आपकी अगर कोशिश सिर्फ आंसर मिलाने की है तो जो हॉट्स वाले क्वेश्चन हैं, हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स जहां पे रिक्वायर्ड है, आप उसके लिए प्रिपेयर नहीं हो पा रहे हो. क्या मतलब है? मैं अगर किसी भी फॉर्मूले को पढ़ूंगा, मैं अगर किसी भी कॉन्सेप्ट को पढ़ूंगा, तो मैं उस पर थोड़ा सोचूंगा कि ये इस पर किस तरह की एप्लीकेशन है, फिर मैं उसकी एप्लीकेशन देखूंगा, वेदर आई एम लर्निंग अ फॉर्मूला और आई एम लर्निंग अ कॉन्सेप्ट, राइट? मैं उसके ऊपर पहले ये देखूंगा कि उसकी एप्लीकेशन किस तरह की है, उस पर जो स्टेटमेंट है उसका मतलब क्या है, राइट? आई अंडरस्टैंड इट. एंड हाउ वुड आई अंडरस्टैंड? बाय टेकिंग एग्जांपल्स. द बेस्ट वे इज टू टेक एग्जांपल्स. टेक सिंपल इजी एग्जांपल्स, स्मॉल एग्जांपल्स लेके देखो, स्टार्ट विद दैट. ठीक है, तो मेक श्योर दैट यू आर डूइंग all the concepts and all the formulas by applying them in examples. Us pe questions karo, examples karo, theek hai? Aur likh ke karo, write and practice, very, very important, right? You should write and practice. Agar aap likh ke practice nahi kar rahe hain, to fir aap sahi nahi kar rahe hain, bachcho.
right? I've been a student of psychology in my class 12th, right? When you write, the psychology says that you learn 70% more. When you write something, you learn 70% more than you, if you are just reading it, right? If you read it and then you write it, you learn 70% more than what you have read. That is the reading of psychology. Okay. So make sure that you're writing it, right? If you write, right, your chances are increasing by more than 70%. So ye baat samajhne ki hai. So write and practice. Okay. All right. Let's move on. Self-evaluation. Very, very important thing. Right. Main is pe bahut zyada emphasize deta hu. Jo students mere saath jude hue hain, they know it. Right. Abhi maine ek test bhi liya tha. That was a self-evaluation test. Theek hai. I being an expert, I can check your notebook. That is okay. But then if you check your own notebook, you understand. ठीक है, मैंने चेक करा, उसके बाद फिर आपने उसको देखा, हाँ कहाँ पे मार्क्स कटे हैं, कहाँ पे मिले हैं. सेल्फ इवैल्यूएशन इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. ओके, तो आप ये ध्यान रखेंगे सेल्फ इवैल्यूएशन से. यहाँ मैंने लिखा है टाइमिंग 10:30 से 1:30. नाउ दिस इज अगेन अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टाइम चिल्ड्रन. व्हाई इज इट इंपॉर्टेंट? दिस इज द टाइम व्हेन यू आर गोइंग टू अपीयर इन द एक्चुअल पेपर. तुम्हारे जो एक्चुअल एग्जाम होगा सीबीएसई बोर्ड का, उसका एग्जैक्टली यही टाइम होगा. दिस इज द एक्चुअल टाइमिंग्स. Right, it starts at 10:30 and it is over by 1:30. जब आप सेल्फ इवेल्युएशन टेस्ट कर रहे हैं या फिर सैम्पल पेपर कर रहे हैं, तो अपने आप को टाइम करो. राइट, टाइम योर सेल्फ. ठीक है, 10:15 आप अपने स्टडी टेबल, अगर आप किसी इंस्टीट्यूट में जुड़े हुए हैं तो बहुत अच्छी बात है. ठीक है, अगर आप किसी इंस्टीट्यूट में जुड़े हुए हैं तो बहुत अच्छी बात है. राइट, आप वहाँ इंस्टीट्यूट में जाएं, आपके टीचर्स आई एम श्योर कुछ ऐसा ही टाइम दे रहे होंगे जिसमें कि आप अच्छे से अपने आप को प्रिपेयर कर सकें. मैं अपने यहाँ जितने भी प्री बोर्ड रखता हूँ उसका मैं टाइम यही रखता हूँ. राइट, ऑल दो इट क्लैशेज विद डिफरेंट स्कूल्स एंड ऑल, तो मैं इसके लिए वीकेंड चूज कर लेता हूँ या हॉलीडेज चूज कर लेता हूँ. इसके पीछे बहुत सिंपल रीजन है. अगेन आई वुड से कि ये जो मेरी साइकोलॉजी की स्टडी जो मैंने करी थी वो यहाँ पे कहीं ना कहीं यूज होती है. ठीक है, होता ये है, आप जिस टाइम पे जो काम रोज रोज करते हो ना, आपका ब्रेन अकॉर्डिंगली फंक्शन करना शुरू कर देता है. अगर मैं रोज दोपहर में 2 बजे लंच करता हूँ, राइट, रोज अगर मैं दोपहर में 2 बजे लंच करता हूँ, तो उस लंच के बाद क्या होता है, उस लंच के बाद जनरली अगर मैं एक नैप लेता हूँ 30 मिनट्स का, तो मुझे वो 30 मिनट्स ना, वो मेरा ब्रेन उसके लिए प्रिपेयर्ड है कि हाँ आई हैव टू गो फॉर अ नैप. नाउ वन फाइन डे मैंने क्या किया, मैंने 2 बजे लंच के बाद इमीडिएटली पेपर देने की सोची कि भाई 2:30 बजे से मैं पेपर दूंगा, तो मेरा ब्रेन उसको विलिंगली एक्सेप्ट नहीं कर रहा. राइट, बिकॉज मेरा डेली का रूटीन वैसा नहीं है. हमारी बॉडी ना हर चीज़ के लिए रेडी हो जाती है. राइट, हम साइकोलॉजिकली मेंटली हर एंगल से फिजिकली हर एंगल से रेडी हो जाते हैं अगर हम उस चीज़ के लिए हैबिचुअल होते हैं. अगर मैं रोज़ सुबह 4 बजे उठता हूँ और उठ करके जो है कोई भी काम करता हूँ, जैसे मैं सुबह सुबह जाता हूँ, सुबह आई गो फॉर अ वॉक, आई गो फॉर प्लेइंग समथिंग, राइट, तो मेरी बॉडी हैबिचुअल है. राइट, मगर मैं 4 बजे उठना शुरू करता हूँ तो मुझे रात में 10 बजे नींद आनी भी शुरू हो जाती है. 10:30 आई गो टू बेड, राइट, नींद आनी शुरू हो जाती है. बट अगर मैं सुबह 8 बजे उठ रहा हूँ तो फिर मैं यही कंप्लेंट करता रहूंगा, या 9 बजे उठ रहा हूँ मैं यही कंप्लेंट करता हूँ, अरे यार रात को नींद ही नहीं आती. 12-1 बजे तक तो आई कीप यू नो लुकिंग एट माय मोबाइल एंड अलग डिफरेंट थिंग्स एंड आई डोंट गेट स्लीप सो अर्ली. राइट, बट देन तुम्हें अपने आप को डिसिप्लिन करना होता है. तो ध्यान रखना, ये जो सेल्फ इवेल्युएशन टेस्ट है, स्पेशली जो आप प्री बोर्ड्स देंगे, कोशिश करना कि वो सारे प्री बोर्ड्स तुम 10:30 से 1:30 दे रहे हो. इसके पीछे बहुत सिंपल सा रीजन है, तुम्हारा ब्रेन अकॉर्डिंगली ट्रेन हो जाएगा. राइट, यहाँ इस टाइम पे तुम्हारी ब्रेन की एफिशिएंसी मैक्सिमम हो जाएगी. ठीक है, और कहीं ना कहीं उस 3 घंटे में तुम्हारा ब्रेन कितना अच्छा काम कर रहा है, ये जरूर से मैटर करता है व्हेन इट कम्स टू 80 out of 80. अगेन आई विल बी बैक टू दैट. इफ इट मैटर्स 80 out of 80, तो ये मैटर करता है कि उस टाइम पे, उस ड्यूरेशन में, उस 3 घंटे में क्या तुम्हारा ब्रेन अपने पीक पे था. ऐसा तो नहीं हुआ कि तुम उससे एक रात पहले ठीक से सोए नहीं थे, इट वॉज एग्जॉस्टेड. तुम्हें पता होगा अगर गलती से जुकाम भी हो जाता है ना, तो पेपर खराब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं. सो मेक श्योर यू आर फिट. राइट, उस 3 घंटे में तुम्हारा ब्रेन अपने पीक पे है. वो ऐसा कब होगा, जब तुम अपने ब्रेन को अभी से उसके लिए ट्रेन करोगे. ठीक है, तो ये छोटी छोटी चीज़ें मैटर करती हैं. ठीक है, तो आप जो सेल्फ इवेल्युएशन कर रहे हैं, अगर आप इस टाइम पे करेंगे तो थोड़ा सा मैटर करेगा, आपका ब्रेन उसके लिए ट्रेन हो जाएगा और फिर फाइनल एग्जाम डे के डे पे भी वो पीक पे ही होगा. ठीक है, सेल्फ इवेल्युएशन में आप हमेशा देखेंगे आपके वीक एरियाज क्या है. आप जब भी कोई प्री बोर्ड देते हो, कोई भी टेस्ट देते हो, आइडेंटिफाई, राइट, तुम्हारे वीक एरियाज कौन से हैं. क्वेश्चन से तुम आइडेंटिफाई कर पाओगे कि कौन कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो तुम्हारे वीक एरियाज हैं. ठीक है, अगर तुमने अपने वीक एरियाज आइडेंटिफाई कर लिए, फिर तुम अब सिर्फ उन पे वर्क करो. ठीक है, बार बार जो है बेसिक्स टेक्स्ट बुक से रिवाइज करने का कोई पर्पस नहीं है.
अगर तुमने एक बार ढंग से कर रखा है तो अब उसके बाद तुम्हें सैंपल पेपर्स देने चाहिए। सैंपल पेपर्स देने के बाद तुम्हें सिर्फ हर टेस्ट में ये देखना है, अच्छा कौन से टॉपिक्स हैं जिसमें मैं मार्क्स लूज कर रहा हूँ, राइट, कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिसमें मैं ठीक से रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहा, ठीक है। तो तुमने अगर वीक एरियाज को आइडेंटिफाई कर लिया है और उसके बाद तुम सिर्फ अब उन पर काम करो तो फिर सर्टेनली चांसेज ऑफ वर्किंग ज़्यादा होंगे। अदरवाइज आप रैंडमली कहीं से भी पढ़ना शुरू कर रहे हैं, कहीं से भी कुछ भी कर रहे हैं, तो फिर दैट इज़ नॉट स्मार्ट वर्क, राइट। स्मार्ट वर्क और हार्ड वर्क में इतना ही डिफरेंस होता है। कहीं ना कहीं हार्डवर्क के साथ साथ अगर आप स्मार्ट वर्क भी सीख लेते हैं तो आपके चांसेस ऑफ गेटिंग दिस इज वेरी वेरी हाई। अदरवाइज यू नो देर आर सो मेनी पीपल हु आर ड्रीमिंग अबाउट इट, ओके। सो इन ऑर्डर टू मेक दिस ड्रीम अ रियलिटी यू हैव टू स्ट्रेटजाइज एंड यू हैव टू फॉलो द सिस्टम, ओके। सो मेक श्योर यू फॉलो ऑल दैट। लेट्स मूव ऑन। प्रेजेंटेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। फर्स्ट इंप्रेशन इज द लास्ट इंप्रेशन, राइट। फर्स्ट इंप्रेशन मैटर्स। क्या मतलब है इसका? I've been a CBSE examiner और मैंने as a examiner ये देखा है, right? हमारे रूम में 17 examiners थे last time जब मैं CBSE में as examiner किया था, तो different colleges, different schools से थे, एक अलग environment होता है, right? जब भी कोई paper में अगर किसी के भी 98 plus बनते हैं या 99, अब तो चलो ठीक है, right? अभी तो 80 का हो गया, तो आप 80 में देख लो। मैं 2019 में गया था तो उस टाइम पे 100 मार्क्स का पेपर था मैथ्स का, ठीक है। नाउ इट इज़ 80 मार्क्स पेपर, तो 80 मार्क्स में अगर किसी का भी 78, 79 या 80 बन रहा होता है ना, तो दो केस में जो है पेपर की स्क्रूटनी, स्पेशली इस केस में 78 को हटा दो, स्पेशली इन दो केसेस में, राइट, इन दो केसेस में और जब बच्चा फेल होता है तब, राइट, इन दो केसेस में पेपर की स्क्रूटनी जो है वो कम से कम 3 एग्जामिनर्स करते हैं। अगर फेल होता है तो ये देखते हैं भाई बच्चा पास कैसे हो जाए। हालांकि अब फेल होना काफ़ी मुश्किल हो गया है, CBSE में फेल होना काफ़ी मुश्किल हो गया। इसके पीछे रीज़न ये 20 मार्क्स के तुम्हारे पास इंटरनल है, पास होने की तैयारी तो वैसी होगी, है ना। और इधर तुम अगर थोड़ा बहुत भी पढ़ लेते हो तो यार तुम पासिंग मार्क्स तो ले आओगे, है ना। 80 का 1/3 कितना हो जाएगा? ऑलमोस्ट लाइक यू कैन से 24 मार्क्स, है ना। कितना हो जाएगा? ऑलमोस्ट लाइक 24 मार्क्स, है ना, 24, 27 मार्क्स कह दो आप, राइट। तो अगर आप इतने मार्क्स भी ले आते हो तो यू आर थ्रू, ठीक है। तो इसलिए फेल होना तो काफ़ी मुश्किल हो गया है। फेल होने के लिए तुम्हें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी कि तुम बिल्कुल ही निकम्मा पंती कर दो तो ही फेल हो पाओगे, अदरवाइज फेल होना तो बहुत मुश्किल है। हाँ, स्कोरिंग 79-80 इज इक्वली टफ, और आई वुड से वेरी वेरी टफ। गेटिंग एनीथिंग बिटवीन 70-80 इज ओके, राइट। 70 से लेकर के 75 तक लाना सबसे आसान काम है, ठीक है, या फिर कह लो 65 से 75 लाना काफ़ी आसान काम है, ठीक है। इसके लिए अगर तुमने एक सिस्टम को फॉलो कर लिया तो तुम इजीली इसको कर लो, ठीक है। बट आई एम गोइंग बियॉन्ड 75, गोइंग बियॉन्ड 78, नाउ दैट इज व्हाट इज चैलेंजिंग, ठीक है। तो प्रेजेंटेशन बहुत मैटर करती है। देखो मैं तुम्हारे साथ कुछ दिखाता हूँ, राइट, कुछ चीज़ें यहाँ पे शेयर करता हूँ कि प्रेजेंटेशन से एग्जैक्टली मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। आई जस्ट डिस्कस दैट। यहाँ पे मैंने कुछ CBSE के पेपर्स अभी डाउनलोड करके रखे थे जस्ट टू मेक श्योर कि आपको दिखाऊँ। Now this is the paper that has been given to us, right? अगर आप इसको follow करें तो, right, this is the kind of paper you have, right? This is exactly what is expected, part A, part B, right? ये papers अगर आपके पास नहीं है आप CBSE की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो मुझे WhatsApp ड्रॉप कर दीजिएगा, जो बच्चे मेरे से जुड़े हुए हैं उनको तो मैं अभी भेज दूँगा immediately after this session, okay? और जो लोग नहीं जुड़े हैं they can ask for it, no issues. तो अब यहाँ पर देखो, mainly देखो 1 marks में या 2 marks में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, राइट। आपको मेन जो स्टेप मार्किंग और जो प्रेजेंटेशन स्किल्स दिखाने हैं ना, ये देखो केस स्टडीज़ में कैसे क्वेश्चंस हैं, ठीक है, राइट, केस स्टडीज़ में किस तरह के क्वेश्चंस हैं, राइट, 5 questions में आपको कोई भी 4 करने। मैं इस पर अलग से क्लास भी लेंगे, ठीक है, डोंट वरी। स्पेशल सेशंस मैं केस स्टडी पर रखूँगा बिकॉज दिस इज समथिंग वेरी न्यू हैपनिंग फॉर द फर्स्ट टाइम। बट यस, 2 marks में भी यहाँ पे कोई टेंशन नहीं है। यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा फॉर्मूला वगैरह सब ठीक से जानते हो तो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस आपके पास आते हैं यहाँ पे, राइट। 2 marks में भी आपको कोई टेंशन नहीं होने जा रही। 10 questions 2 marks के हैं तो ये अच्छी बात है, ठीक है। 4 marks के क्वेश्चन इस बार गायब हो गए हैं, 3 marks के हैं। 3 marks में और 5 marks में आपको स्टेप मार्किंग का ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे देखो ये क्वेश्चन नंबर 29 है, आओ एक क्वेश्चन देखते हैं, राइट, एक क्वेश्चन 3 marks का देखते हैं और एक क्वेश्चन 5 marks का देखेंगे। चेक वेदर द रिलेशन आर इन द सेट जेड ऑफ इंटीजर्स डिफाइंड एज आर इज इक्वल टू ए कॉमा बी, ए प्लस बी इज डिविजिबल बाई 2, is reflexive, symmetric or transitive, write the equivalence class containing 0, ठीक है। अब देखो इसकी किस तरीके से तुम ये 3 के 3 marks लाओगे, इस बात को समझने की कोशिश करते हैं एज पर द CBSE मार्किंग स्कीम, ओके।
okay so let's check the marking scheme straight away coming to the question number 29 किस तरीके से इन्होंने हमें सजेस्ट करा है कि हमें ऐसा लिखना चाहिए तो चलो और देखते हैं राइट दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 29 ध्यान से देखो रिफ्लेक्सिव प्रूव करने के हाफ मार्क्स हैं सिमेट्रिक प्रूव करने के वन मार्क्स हैं ठीक है ट्रांजिटिव प्रूव करने के वन एंड हाफ मार्क्स हैं ध्यान से देखिए बच्चों ठीक है तो बिल्कुल क्लियर इंस्ट्रक्शंस होते हैं हम लोग जब एज अ एग्जामिनर सीबीएसई में भी जाते हैं तो हमारे पास क्लियर इंस्ट्रक्शंस होते हैं तो आप अगर इन चीज़ों को समझते हो तब तो आप अकॉर्डिंगली इसको वेटेज दोगे अगर तुमने इतना ही काम जितना काम रिफ्लेक्सिव में किया उतना ही काम तुमने ट्रांजिटिव में किया तो आप गलत कर रहे हो राइट आपसे उम्मीद रखी जाती है कि आप ज़्यादा काम करें प्रॉपरली करें ठीक है तो अकॉर्डिंगली मार्क्स डिस्ट्रीब्यूट होते हैं ठीक है तभी मैंने कहा मार्किंग स्कीम पर बहुत ध्यान देना है आपको और एक बार फिर से देखते हैं एक 5 मार्क्स क्वेश्चन भी ज़रा चेक करते हैं राइट क्या किस तरीके से ये एक्सपेक्टेड है राइट इस पर आप ध्यान देंगे सपोज करो ये क्वेश्चन लेके देखते हैं इफ़ ए इज दिस Find A inverse, hence solve the system of equations. Right? Very, very frequently asked questions. ऐसा question कई बार पूछा जा चुका है हाँ हमेशा ये 6 मार्क्स में हुआ करता था इस बार 5 मार्क्स में कोई बात नहीं समझते हैं CBSE हमसे क्या expect करती है इस बात को समझते हैं ठीक है Let's look into this. So going for the marking scheme of question number 36. Well, I think that was 36. Right? Let's see. Yes. सबसे पहला काम क्या है डिटर्मिनेंट निकालना ये देखना कि वो जीरो तो नहीं है हाफ मार्क्स हैं इस बार के राइट ए हैज टू बी नॉन सिंगुलर क्या होते हैं जिसका डिटर्मिनेंट जीरो नहीं होता सिंगुलर क्या होते हैं जिसका डिटर्मिनेंट जीरो होता है एनी मैट्रिक्स जिसका डिटर्मिनेंट जीरो है दैट इज अ सिंगुलर मैट्रिक्स ठीक है फिर क्या करा हम लोगों ने फिर हमने देखा भाई एडजॉइंट राइट ए इनवर्स है ना एडजॉइंट निकालने के लिए तो यहाँ पे जब तुमने ये सही से कैलकुलेट किया राइट तुमने कोफैक्टर्स निकाला फिर उसका ट्रांसपोज लिया फिर एडजॉइंट लिखा ऐसे करते हैं ना राइट तो इन सारी चीज़ों के लिए कितने मार्क्स है 1.5 मार्क्स है पहले यहाँ पे वेटेज थोड़ी ज़्यादा हुआ करती थी यहाँ तक जो आपको 2 मार्क्स मिल रहे हैं ये ऑलमोस्ट 2.5-3 मार्क्स मिल जाया करते थे तो ठीक है 6 की जगह 5 मार्क्स भी तो हो गया ना समझने की बात तो ये है ठीक है एंड देन व्हाट एल्स इज देयर फिर जो गिवन आपके पास 3 इक्वेशंस थे उसको उन्होंने मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में लिखा राइट तो ये सब देखो सिर्फ लिखने के भी हाफ मार्क्स हैं सिर्फ लिखने के भी हाफ मार्क्स है इट इज़ लाइक यू आर गेटिंग इट फॉर फ्री ठीक है फ्री फंड के मार्क्स है लेकिन हाँ तुम्हें ये सब पता होगा तभी तो फ्री फंड के मार्क्स भी ला पाओगे या फिर तुम बहुत अच्छे स्टूडेंट हो तुम्हें आंसर सॉल्व करना आता है और तुमने इसको नहीं लिखा कि भाई ठीक है डायरेक्टली मैं कर दूँ नहीं ऐसा नहीं है यू हैव टू डिफाइन व्हाट इज ए बी एंड एक्स ये चीज़ें डिफाइंड होनी चाहिए ठीक है बिल्कुल डिफाइंड होनी चाहिए ए बी एक्स क्या है ठीक है तो आपने इस तरीके से रिप्रेजेंट करा है वंस यू हैव डन ऑल दैट एंड देन फाइनली जो तीनों आंसर हैं सबके हाफ हाफ मार्क्स होते हैं अगर कोई ये गलत है बिकॉज तुम्हें पता है कि इस तरह के क्वेश्चन में स्पेशली डिटरमिनेंट्स और मैट्रिसेस में क्या होता है एक भी क्वेश्चन हमने एक भी कैलकुलेशन गलत कर दी तो उसके आगे फिर सब कुछ गलत हो जाता है सो प्लीज मेक श्योर यू रीचेक इट इस तरह की कंडीशन में रीचेक करना मत भूलना ठीक है तो इसके फिर 1.5 मार्क्स है तो इसको समझना बड़ा जरूरी है कि ब्रेकेज एक्चुअली है किस तरीके से मार्क्स हमें मिलते हैं इस बात को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है ठीक है सो ये चीजें मैटर करेंगी बेटा आप इस पर ध्यान रखेंगे आइए आगे बढ़ते हैं देखते हैं और क्या है हमारे पास टाइम मैनेजमेंट परहैप्स दिस इज द लास्ट थिंग दैट आई एम गोइंग टू डिस्कस इन दिस सेशन टाइम मैनेजमेंट देखो बच्चों एज अ टीचर एज अ स्टूडेंट मैं ये मानता हूँ जो अभी तक मैंने देखा है जितने भी टॉपर्स मेरे यहाँ से निकले हैं राइट अगर मैं मैथमेटिकली आपको ये बात समझाऊँ लेट्स से दिस इज योर टाइम एक्सेस दिस इज योर नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स एक्सेस ठीक है नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स एक्सेस कितने टाइम में कितना आप अटेम्प्ट करते हो तो जनरली क्या होता है मैं तुम्हें ये बताता हूँ दिस इज द फर्स्ट आर दिस इज द सेकेंड आर एंड दिस इज द थर्ड आर आपके पास कितने क्वेश्चंस हैं बच्चों 44 क्वेश्चंस हैं बट क्या 44 क्वेश्चंस में हर क्वेश्चन की वेटेज अलग अलग है या सेम है अलग अलग है ना तो मैं यहाँ पे ये मानता हूँ कि अटेम्प्ट जो है वो नंबर ऑफ क्वेश्चंस के साथ साथ आपको नंबर ऑफ वेटेज पे ध्यान देना चाहिए राइट आपकी जो स्ट्रैटेजी होनी चाहिए टाइम मैनेजमेंट की वो किस पे होनी चाहिए नॉट ओनली ऑन नंबर ऑफ क्वेश्चंस बट ऑन द मार्क्स दैट यू हैव अटेम्प्टेड राइट और यू कैन से द वेटेज ऑफ द क्वेश्चंस दैट इज इम्पॉर्टेंट राइट मार्क्स या फिर आप कह लीजिए वेटेज क्या इसका मतलब है थोड़ा सा डिटेल में बताना चाहूँगा ध्यान से देखना जैसे सपोज करो जनरली क्या होता है बच्चे जो होते हैं मैं मार्क्स की बात करूंगा पहले ठीक है नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स में जो मार्क्स उन्होंने अटेम्प्ट किया है तो लेट्स से 100 मार्क्स का पेपर है लेट्स से 100 मार्क्स का अलावा 80 मार्क्स का है बट मैं इसको 100 में परसेंटेज में बात करता हूँ ठीक है तो होता ही है
फर्स्ट आवर में ना कुछ ऐसा चलता है, फर्स्ट आवर में कुछ ऐसा चलता है राइट। पहले एक घंटे में पिछले साल ऐसे बड़े अच्छे अच्छे बच्चे थे जिन्होंने क्या किया, MCQs में ढेर सारा टाइम इन्वेस्ट कर दिया, ढेर सारा टाइम उन्होंने इन्वेस्ट कर दिया। 20 मार्क्स की जो है आपके 1 मार्क्स क्वेश्चन थे राइट, तो वहाँ पे बच्चों ने ढेर सारा मार्क्स इन्वेस्ट किया था। 6 क्वेश्चन जो है वो 2 मार्क्स में थे राइट, ये 26 क्वेश्चन में बच्चों ने जो है वो ऑलमोस्ट लाइक हाफ टाइम से ज़्यादा इन्वेस्ट कर दिया था, मोर देन 1.5 आवर्स वर इन्वेस्टेड बाई देम। तो ये बेवकूफ़ी है राइट, आपकी टाइम मैनेजमेंट स्किल्स अच्छी नहीं है। तो यही इसी बात को यहाँ पे हम बहुत डिटेल डिस्कस कर रहे हैं, ध्यान से देखेंगे। तो एक जो ऑर्डिनरी बच्चा होता है जो मार्क्स 100% में से जो है वो 70-80% लेके आता है, उसका अटेम्प्ट कुछ ऐसा होता है राइट, कि सेकेंड आवर में उसकी अटेम्प्ट जो है वो ऐसी हो जाती है, बढ़ जाती है, ऐसे यहाँ पर हो जाती है, सेकेंड आवर में ये अटेम्प्ट होती है। और थर्ड आवर में ना वही बच्चा वो बहुत तेज़ी से अटेम्प्ट करने लग जाता है। बताओ ऐसा क्या हो जाता है भाई, तुम तो स्टार्टिंग से भी तेज़ अटेम्प्ट कर सकते हो ना राइट। फर्स्ट आवर में अगर तुम देखो, फर्स्ट आवर में उसने कितना पेपर अटेम्प्ट किया, ऑलमोस्ट 30% पेपर अटेम्प्ट किया एज पर दी मार्क्स, ठीक है 30% भी नहीं राइट, 30% तो काफ़ी हो गया, 33% होता है 1 आवर का, इट इज़ लाइक ऑलमोस्ट 20% वो अटेम्प्ट करता है ठीक है। सेकेंड आवर अगर देखें तो यहाँ पे वो 50% होता है या 55-60% का, 55% से ऊपर कोई भी नहीं जाता सेकेंड आवर में जो ऑर्डिनरी बच्चा है। और थर्ड आवर में क्या करता है, उसकी स्पीड पता नहीं क्या हो जाती है, एकदम से वो बचा हुआ 45-50% क्वेश्चन जो है वो एक घंटे में कर डालता है। तो भाई तुम्हें स्टार्टिंग में क्या हो गया था, आप इस बात को समझें कि आपकी स्पीड स्टार्टिंग से राइट, जो ऑर्डिनरी बच्चा है उसका ये है। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे उसकी एक्यूरेसी अच्छी होती है, यहाँ एक्यूरेसी ठीक होती है, और यहाँ उसकी एक्यूरेसी बहुत ख़राब होती है। वहाँ यहाँ पे वो कैलकुलेशन मिस्टेक्स बहुत करता है राइट, यहाँ पे वो कैलकुलेशन मिस्टेक बहुत ज़्यादा होती है ठीक है। तो ये कैलकुलेशन मिस्टेक जब आप स्पीड बढ़ाते हैं तो आपकी कैलकुलेशन मिस्टेक बहुत बढ़ जाती है, ध्यान रखना ठीक है। तो ये स्ट्रैटेजी जनरली बच्चों की होती है। तो आपको प्री बोर्ड से ही जब भी आपको एग्जाम्स दिया जाएगा, चाहे कहीं पे भी, आपकी कोचिंग में, आपके इंस्टीट्यूट में, मेरे साथ कहीं पे भी राइट, आपको अपनी टाइम मैनेजमेंट स्किल्स तभी से प्रैक्टिस करनी है। किस तरीके से तुम पेपर रिप्रेजेंट कर रहे हो, कैसे टाइम मैनेज कर रहे हो, ये सारी चीज़ें तुम्हें स्टार्टिंग से मैनेज करके चलनी है ठीक है। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, मैं इसकी बात करता हूँ, ध्यान से देखना। एक जो अच्छा बच्चा होता है ना, जो 80 on 80 लेके आता है या एनीथिंग अबव 78 लेके आता है राइट, उसका हमेशा अटेम्प्ट कुछ ऐसा होता है राइट, बल्कि मैं बताऊं तो वो 3 घंटे से पहले ही पेपर करता है। उसके पास लास्ट में कम से कम 20 मिनट होते हैं जब वो उसका अटेम्प्ट 3 घंटे से पहले ख़त्म हो जाता है राइट। बिफोर 3 आवर्स ही इज़ डन विद द पेपर राइट। अटेम्प्ट्स वाला ग्राफ ऊपर जाएगा ना, इसका स्लोप बढ़ जाएगा ना, इट शुड बी लाइक दिस ओके। तो समवेयर हेयर ही इज़ डन विद द पेपर राइट। करीब करीब आप मान लीजिए कि 2 घंटे 40 मिनट में, 2 घंटे 30 मिनट में उसका पेपर ख़त्म हो जाता है। तुम्हारे माइंड में भी ये होना चाहिए कि तुम्हारा जो भी प्री बोर्ड का पेपर कर रहे हो, जो भी स्कूल लेवल का पेपर कर रहे हो, जहाँ की 3 घंटे का टाइम दिया गया है, यू शुड नॉट टेक मोर देन 2 आवर्स 30 मिनट्स और 2 आवर 40 मिनट्स। लास्ट के जो आपके पास 20-30 मिनट होते हैं, इसमें आपको अपने पेपर को दोबारा से चेक करना है, स्पेशली जहाँ कैलकुलेशन में सिली मिस्टेक्स होते हैं राइट, वो आप दोबारा से रीचेक करेंगे, ताकि आपने कोई सिली मिस्टेक तो नहीं कर दिया। जहाँ आप 100 ला सकते थे ना, 80 ला सकते थे, वहाँ पे कहीं आप 79, 78, 77 पे तो नहीं रह गए ठीक है। तो ये जो 20-30 मिनट हैं, ये भी सिर उठा करके इधर उधर देखने के नहीं है, ये भी तुम्हें रिवाइज और प्रैक्टिस करने के, ये देखने के कि हाँ आपने जो चीज़ें की हैं वो ठीक से की हैं कि नहीं की हैं। रिप्रेजेंटेशन बहुत मैटर करती है राइट। पेपर कहाँ से स्टार्ट करोगे, कैसे स्टार्ट करोगे, राइट फ्रॉम द फर्स्ट मिनट आपकी स्पीड अच्छी होनी चाहिए, आपका ये फोकस होना चाहिए राइट। जैसे मैं जनरली बहुत सारे टीचर सजेस्ट करते हैं कि MCQ से स्टार्ट करो, कुछ बोलते हैं 5 मार्क्स, आपको 6 मार्क्स से कोई नहीं स्टार्ट करोगे, 5-6 मार्क्स का क्वेश्चन ही नहीं होगा राइट। कुछ बोलते हैं कि 5 मार्क्स वाले से स्टार्ट कर लेना, कुछ बोलेंगे 4 मार्क्स वाले से स्टार्ट कर देना। मैं आपको स्ट्रांगली ये सजेस्ट करूँगा कि जैसी पेपर मिलता है, स्पेंड अराउंड 5 मिनट्स टाइम टू एनालाइज तुम्हें क्या आता है क्या नहीं आता है, मार्क कर लो। क्वेश्चन पढ़ के फीलिंग आ जाती है ना कि हाँ ये होने वाला ये नहीं होने वाला, 3 तरह की फीलिंग आती है क्वेश्चन पढ़ के। एक, अरे कमाल हो गया ये तो अभी किया था। दूसरी फीलिंग क्या आती है, दूसरी फीलिंग ये आती है कि अरे यार ये वाला जो क्वेश्चन है ये लग रहा है हो तो जाएगा लेकिन कुछ सोचना पड़ेगा। और तीसरी फीलिंग क्या आती है, पढ़ा तो कुछ समझ में नहीं आया, दोबारा पढ़ने की जरूरत पड़ रही है। तो ये 3 तरह की फीलिंग आती है। ये जो 3 तरह की फीलिंग है ना, पहली वो है जो ईजी क्वेश्चन हैं वो फर्स्ट फीलिंग है राइट। सेकेंड वाले वो क्वेश्चन हैं जो मॉडरेट कैटेगरी के हैं,
और थर्ड जो है ये वो है जो आपके टफ कैटेगरी के हैं, हार्ड या टफ। 20% पेपर यहाँ से होता है, ध्यान रखना, 20% पेपर यहाँ से होता है। ऑलमोस्ट 50-60% पेपर यहाँ से होता है और ऑलमोस्ट 20-25% पेपर यहाँ से होता है, ठीक है, जो टफ कैटेगरी का है वो यहाँ से होता है। तो क्या हम 80 on 80 लाने के लिए किसी को भी छोड़ सकते हैं क्या? नहीं, लेकिन समझने की बात तो ये है कि हम सबके एटलीस्ट 70+ तो आ ही सकते हैं, राइट, 65+ तो कहीं नहीं जाते ना, ठीक है। तो आप किस तरीके से स्ट्रेटजाइज करोगे टाइमिंग को, मैं इसकी बात भी काफ़ी डिटेल में करने जा रहा हूँ, बहुत ध्यान से देखो, राइट। अभी तक मैंने ये बताया कि अटेम्प्ट कैसा होना चाहिए, राइट, अब आपकी टाइमिंग का ब्रेकअप कैसा होना चाहिए इस बात को समझना। कहाँ से शुरू करोगे? मेरा ये ओपिनियन है, जब तुम 5 मिनट का पेपर मिलते के साथ जो एनालिसिस कर रहे हो स्टार्टिंग में, पेपर मिला, तुमने 5 मिनट एक बार पेपर पलट के देख लिया, तुमने सिर्फ इतना देखा कौन से फटाफट होने वाले हैं, कौन से थोड़ा टाइम लगा के होने वाले हैं और कौन से भैया दोबारा पढ़ने की जरूरत पड़ रही है। जहाँ पे भी तुम्हें ये दो चीज़ें मिल रही हैं, चाहे वो 1 मार्क कैटेगरी में है, 2 मार्क कैटेगरी में है, 3 मार्क कैटेगरी में है या 5 मार्क कैटेगरी में है, आप वहाँ से शुरू कीजिए। जनरली मैं भी ये सजेस्ट करता हूँ कि 3 मार्क 5 मार्क को अगर आप पहले कर लें तो अच्छा होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ पे टाइम तो लगता ही है। अगर तुम्हें तुम्हारे टीचर ने MCQ स्टाइल में क्वेश्चन करना नहीं सिखाया है तो प्रॉब्लम तो हो जाती है, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखेंगे कि जो MCQ क्वेश्चंस हैं तो उनको MCQ स्टाइल में करना है, मतलब हमें सिर्फ ऑप्शन से मतलब है, सॉल्यूशन से नहीं, ठीक है। एग्जामिनर भी सिर्फ ऑप्शन चेक करेगा और कुछ भी नहीं चेक करेगा, तुम लिखोगे उससे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा तुम्हारा। अगर ऑप्शन सही है तुम्हें पूरे मार्क्स मिलेंगे, ऑप्शन गलत है तुम्हें 0 मार्क्स मिलेंगे, सिंपल सी बात, ठीक है। तो ये जो 3 मार्क 5 मार्क्स आप जब 5 मिनट की एनालिसिस कर रहे हैं तो आप ये देखिए, तभी मैंने लिखा था फर्स्ट इंप्रेशन मैटर्स, राइट। कहने का क्या मतलब है कि अगर तुम्हें जिस सेक्शन में भी ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं तुम उस सेक्शन से स्टार्ट करो ना, कोई फर्क नहीं पड़ता। इट इज नॉट इंपॉर्टेंट कि आप लास्ट क्वेश्चन से शुरू करें या फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू करें, डजंट मैटर एट ऑल। आपकी प्रेजेंटेशन मैटर करती है, बट किस क्वेश्चन से आप शुरू कर रहे हैं ये मैटर नहीं करती, ठीक है। तो जहां से भी आपका कॉन्फिडेंस कह रहा है कि हाँ ये वाला, ये जो सेक्शन है इसमें मुझे ज्यादातर क्वेश्चन बहुत अच्छे से आते हैं, आप पहले वो करो, स्टार्ट विद दैट सेक्शन, ठीक है। आपकी स्ट्रैटेजी ये होनी चाहिए, 180 मिनट्स हैं, 60 मिनट्स, राइट। मैंने इसको 40, 40, 40, 40, कितना हो गया, 160 मिनट्स हो गया। ध्यान से देखना मैं क्या बता रहा हूँ, पहले 40 मिनट्स में आपकी ये स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। जैसे मैं अगर आपकी जगह पे हूँ तो पहले 40 मिनट्स में मेरी ये स्ट्रैटेजी होगी कि मैं 5 मार्क्स से क्वेश्चन कर डालूँगा। अगले 40 मिनट्स में मेरी ये स्ट्रैटेजी होगी कि मैं 3 मार्क्स+2 मार्क्स से कुछ क्वेश्चंस कर डालो। नेक्स्ट 40 मिनट्स में मेरी ये स्ट्रैटेजी होगी कि मैं 2 मार्क्स वाले क्वेश्चन प्लस जो 1 मार्क वाले क्वेश्चन है इसको कवर कर डालो। उसके बाद जो थोड़े बहुत बचे थे, राइट, बिकॉज जो इजी और मॉडरेट है वो तो हो जाएंगे बेटा, बट ऐसे कुछ क्वेश्चंस अनअटेम्प्टेड रह जाएंगे तुम्हारे, जो तुम्हें लगेगा हाँ हो तो जाएगा बट थोड़ा टाइम लगेगा, उसको छोड़ो, उसको लास्ट के लिए रखो, उसको इन 40 मिनट्स के लिए रखो, लीव इट फॉर द लास्ट 40 मिनट्स। इनफैक्ट अगर तुम्हारे पास ध्यान से देखो तो तुम्हारे पास 60 मिनट्स बाकी हैं, ठीक है। तो वो जो मार्क्ड क्वेश्चंस हैं, राइट, उनको आप यहाँ पे अटेम्प्ट करेंगे, चाहे वो किसी भी कैटेगरी के हैं, 5 मार्क्स 3 मार्क्स 2 मार्क्स या 1 मार्क्स, आप उनको इस 40 मिनट में अटेम्प्ट करेंगे। दिस इज जस्ट अ सजेशन, इट डिपेंड्स ऑन द पर्सन टू पर्सन। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि आप स्ट्रिक्टली इसी को फॉलो कीजिए, बट येस दिस इज अ सजेशन बेस्ड ऑन माई एक्सपीरियंस, ओके। एंड देन उसके बाद जो लास्ट के, मतलब यहाँ पे तुम्हारा पेपर खत्म हो जाना चाहिए, इंटायर 80 मार्क्स शुड बी अटेम्प्टेड। लास्ट के जो तुम्हारे पास 20 मिनट्स बच रहे हैं, राइट, इसमें क्या करना है, जो कैलकुलेशन वाले क्वेश्चंस थे उसको हम रीचेक करेंगे, चाहे वो इजी कैटेगरी में थे, मॉडरेट में थे या टफ में थे। स्पेशली बी वेरी केयरफुल इन द क्वेश्चंस ऑफ डिटरमिनेंट्स एंड मैट्रिसेस, जहाँ पे कैलकुलेशन ज़्यादा होती है, वो कैलकुलेशन के इजी टॉपिक्स हैं, कैलकुलेशन बेस्ड टॉपिक्स हैं, तो वहाँ पे आप बहुत केयरफुली अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। ऑलराइट, लेट्स मूव ऑन। आई थिंक इतनी सी बात अगर आप ध्यान रखें तो आपकी टाइम मैनेजमेंट अच्छी रहेगी, ठीक है। Let's move on to the next thing. Okay, the next thing is not much, right? The next thing is about again a reminder कि 18th of November से हम लोग शुरू कर रहे हैं, तो आप ध्यान रखेंगे, right? अगर आप इसमें आना चाहते हैं आप ज़रूर आइए, right? It will be a live batch and a very useful batch, ठीक है। So that is all for the session, children, right? I wish you best of luck for the upcoming exams. बहुत अच्छे से prepare करो, it's very easy. Target हमेशा बड़ा रखना, इस बात का ध्यान रखना। अगर तुम ये सोच रहे हो ना कि यार बस 90+ आ जाए तो काम हो जाएगा,
तो तुम अगर 90 प्लस का टारगेट रख रहे हो तो शायद तुम 90 प्लस पे नहीं पहुंचने जा रहे, राइट। अगर तुम 100 का टारगेट रख रहे हो तब तुम या तो 100 पहुंचोगे या 95 प्लस पहुंचोगे। हाँ, और सिर्फ टारगेट नहीं, उस हिसाब से एफर्ट्स भी लगने चाहिए, मेहनत भी होनी चाहिए, ठीक है। सो मेक श्योर योर टारगेट इज गुड, इट इज चैलेंजिंग, इट इज रियलिस्टिक, राइट। इट शुड बी चैलेंजिंग, ठीक है, चैलेंजिंग होना जरूरी है। और रियलिस्टिक कैसे होना चाहिए, वो तुम्हारे एफर्ट से मैच करना चाहिए, ठीक है। अब ये नहीं कि भाई हम जो है दिन भर में मोबाइल पे टाइम वेस्ट कर रहे हैं या फिर इधर उधर टाइम वेस्ट कर रहे हैं और हम टारगेट ले रहे नहीं, हम तो 100 मार्क्स लेके आएंगे, ऐसा नहीं है। योर ड्रीम्स शुड मैच योर हार्डवर्क, योर एफिशिएंसी, योर एबिलिटीज। सो मेक श्योर दैट यू आर पुटिंग इन द अमाउंट ऑफ हार्डवर्क, है ना। ये जो 11th 12th का जो टाइम है, अब जो तुम्हारा टाइम है 12th का, राइट, ये दोबारा नहीं लौट के आने जा रहा। अगर दोबारा लौट के आ रहा तो ये बहुत अच्छी बात नहीं है, है ना, यू नो व्हाट आई मीन, ठीक है। आई नेवर थिंक कि किसी के लिए भी ये टाइम दोबारा लौट के आना चाहिए। सो बहुत अच्छे से मेहनत कीजिए, मेक श्योर यू आर गिविंग योर बेस्ट एंड यू गेट द बेस्ट, राइट। इसके बाद कॉलेज में जाने जा रहे हो यार, राइट, यू विल बी मेकिंग अ करियर, यू विल चूज अ स्पेशल लाइन, तुम कुछ बहुत अच्छा करोगे, तो ये चीज़ें मैटर करेंगी, है ना। किसी भी पत्थर को जितना पीटते हैं ना उतनी अच्छी मूर्ति बनती है, लोहा जितना गर्म होता है उतना अच्छा शेप में आता है। हम लोग जितनी ज़्यादा मेहनत करते हैं, अपने आप को जितना तकलीफ देते हैं मेहनत करने से, राइट, हमारा इंटरनल कैरेक्टर उतना स्ट्रांग होता है, हम उतना स्ट्रांगली तैयार होते हैं आने वाले लाइफ के लिए। सो प्लीज़ मेक श्योर कि आप खूब मेहनत कर रहे हैं, राइट, अपना बेस्ट एफर्ट लगा रहे हैं और बहुत अच्छा कर रहे हैं। सो आई विश यू ऑल द बेस्ट चिल्ड्रेन, सी यू, बाय बाय।